घर पे मैं बैठे बैठे बोर हो रही थी, तो मैंने सोचा चलो कहीं घूम के आती हूँ, थोड़ा खा के आती हूँ। खाने से तो मूड अच्छा होता है ना, तो इसलिए मैं आ गई सिराज पे। और फिर मैंने बिरयानी ऑर्डर किया। बिरयानी मुझे पसंद है, बट उसका जो चिकन होता है ना, वो मुझे पसंद नहीं है। मतलब बस आलू के साथ ही मैं खाना पसंद करती हूँ, एंड चिकन मुझे उतना ख़ास पसंद नहीं है। और ऊपर से मैंने ना वो चिकन भरता लिया हुआ था, जो कि वो मिक्सचर होता है एग और चिकन का। बस उसका मैंने थोड़ा ग्रेवी ग्रेवी मैंने खाया था। एंड लास्ट में मैंने ये कोल्ड ड्रिंक ट्राई किया, जो कि मतलब मुझे लेना ही होता है हर चीज़ में, क्योंकि कोल्ड ड्रिंक आइसक्रीम इसके बिना तो मेरा दिन भी ख़त्म नहीं होता है, ना ही शुरू होता है। तो उस हिसाब से मतलब मेरा दिन अच्छा ही गया आज का। सो मिलते ही ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर, लव यू।